या तो जी कई साल से चल रहा था पर घर के नहीं मान रहे थे घर को कि उससे फिर हमने सोचा मैं भाई अब पैसे से हो गया अपना आप ही कर लो। तो घर के क्यों नहीं मान रहे थे कि गंदा काम है, कौन क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, मगर जो कह रहा कहने दो भाई, हमें तो अपने काम से मतलब है। तो शादी इससे पहले ही हो गई थी आपकी? शादी तो हुई नहीं जी, अभी शादी भी हो ही जाएंगी। अच्छा, शादी नहीं हुई? हाँ, तो इसीलिए मना कर रहे होंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं विकास चौधरी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल फेवरेट फार्मिंग में। और किसान भाइयों के लिए लेके आए हैं कमाल की वीडियो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पिग फार्मिंग के ऊपर। आज हम आए हैं मुजफ्फरनगर के गांव भोकरेडी में। आपको मिलाएंगे रवि कुमार जी से। इन्होंने अभी 6 महीने पहले ये पिग फार्म शुरू किया है। इन्होंने इसी बिज़नेस को क्यों चुना? लाइव स्टॉक बिज़नेस और भी हैं, डॉग फार्मिंग है, फिश फार्मिंग है। इनसे जानेंगे आखिर इन्होंने नौकरी भी ये करते थे, नौकरी छोड़कर इस बिज़नेस को क्यों चुना, क्या क्या इसमें इस बिज़नेस की खूबी है, क्या क्या कमियां हैं, पूरी डिटेल से आपको बताएंगे। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। और जो किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट है, इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम इस चैनल पर किसानों संबंधित सारी जानकारियाँ लाते रहते हैं। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करें। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। सबसे पहले अपना नाम और पता बताइए। मेरा नाम रवि कुमार है जी, गांव भोकरेडी, जिला मुजफ्फरनगर जी। अच्छा, हमें आप ये बताइए, पिग फार्म करने से पहले क्या करते थे? पिग फार्म से पहले जी मैं नौकरी करता था हरिद्वार में। अंडरग्राउंड का प्रोजेक्ट चल रहा था कुंभ मेले के लिए। अच्छा। उसमें नौकरी कर रहा था। उससे कितनी कमाई हो जाती थी? बस उससे तो बस 25-26 हज़ार रुपये सैलरी दे रहे थे जी, खाना खर्चा दे रहे थे, मोटरसाइकिल के पैसे दे रहे थे, और तो कुछ भी नहीं था। 26,000 रुपये की कमाई छोड़कर आपने पिग फार्म चालू किया। ये दिमाग में आइडिया क्या कैसे आया, इसके बारे में थोड़ा बताइए। ये आइडिया तो जी कई साल से चल रहा था पर घर के नहीं मान रहे थे घर को कि उससे फिर हमने सोचा मैं भाई अब पैसे से हो गया अपना आप ही कर लो। तो घर के क्यों नहीं मान रहे थे कि गंदा काम है, कौन क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे, मगर जो कह रहा कहने दो भाई, हमें तो अपने काम से मतलब है। तो शादी इससे पहले ही हो गई थी आपकी? शादी तो हुई नहीं जी, अभी शादी भी हो ही जाएंगी। अच्छा, शादी नहीं हुई? हाँ, तो इसीलिए मना कर रहे होंगे। थोड़ा हमारे क्या है ना, ये चौधरियों की बिरादरी में काम मतलब थोड़ा अब तो ज़्यादा करने लगे हैं जाट लोग इसको, नहीं तो पहले कोई नहीं करता था। अब तो सब कर रहे हैं जी, हमारे गांव में भी कई लोग आ लिए, कहने लगा हमें भी करना, बताओ कैसे कैसे होगा। अच्छा। हाँ जी। तो आपके आज जो भोकरेडी गांव है, कितनी वोट होगी इस गांव की? बहुत बड़ा गांव में तो 22-23 हज़ार का वोटिंग है जी। 23,000 का वोटिंग है। और ये पिग फार्म आपने किया है? हाँ जी, अभी तो शुरू में हमने किया, पर बहुत लोग आ लिए हमारे गाँव के भी, 2-4 लोग तो रोज ना आओ ही जा, कहने लगा हमें भी कर, बताओ कैसे कैसे होगा। शुरुआत आपने की है? हाँ जी। अच्छा, अब हमें ये बताइए, कितना टाइम हो गया इसको? मैंने 28 जनवरी को मुहूर्त कराया था जी, 6 महीने हो लिए सर। अच्छा, ट्रेनिंग ली थी या क्या ट्रेनिंग लेनी जरूरी है इसके बारे में? हाँ जी, ट्रेनिंग लेनी तो जरूरी है बहुत, बिना ट्रेनिंग के कुछ नहीं। क्यों जरूरी है? बहुत सारे किसान भाई बोलते हैं यार ट्रेनिंग ले क्या करेंगे, धीरे धीरे काम करेंगे खुद ही आ जाएगा। नहीं जी, इसमें दवाई का पता नहीं लगता, फीड मैनेजमेंट का पता नहीं लगता, कैसे क्या करना, क्या बीमारी है पशु में, कुछ पता नहीं लगता। कहाँ से ट्रेनिंग ली थी रवि भाई? मैंने तो जी रामराज से ट्रेनिंग ली थी उससे। अच्छा। सौरभ यादव से? सौरभ यादव जी के यहाँ से। अच्छा। कितने दिन की ट्रेनिंग होती है इसकी? अगर ये 5 दिन की ट्रेनिंग थी जी। 5 दिन की ट्रेनिंग होती है। वो क्या सर्टिफिकेट वगैरह भी देते हैं? हाँ जी, सर्टिफिकेट भी दिया। अच्छा रवि जी, हमें ये बताइए, जो किसान भाई, चलो आपने ये फार्म लोन लेके किया है, अपने कैश पे किया है? अपने कैश पे किया जी, लोन नहीं लिया इसके लिए। चलो, आपके पास पैसे थे, आपने मेहनत की, शुरू में पैसे इकट्ठे किए और आपने लोन नहीं लिया। अब हमारे जो फार्मर है ये बोलते हैं विकार भाई हमारे पास इतना पैसा नहीं है, तो लोन लेने की क्या प्रक्रिया है, ये कैसे मिलता है, इसके बारे में आपको पता होगा, बताएं। ना जी, लोन की कोई प्रक्रिया का पता नहीं हमें, पर लोन से ना लेकर करे तो वो बढ़िया, अपना छोटा काम कर लो उसमें बेहतर है। अच्छा, मतलब ब्याज? हाँ, ब्याज का भी चक्कर है, फिर बीच में लोग पैसे बहुत मांग रहे जी, मतलब लोन नंबर 2 में पैसे। हाँ, लोन पास करवाने के दलाल बहुत हो रहे। अच्छा। रवि भाई, अब हमें ये बताइए, जो हमारे यहाँ कौन सी नस्ल मतलब हमारे वातावरण में अच्छी पलती है, आपने कौन सी डाली? मैंने तो लार्ज वाइट ला रखी जी, इससे बढ़िया रिजल्ट किसी के नहीं, इससे बढ़िया वेट कोई नहीं बढ़ाता। अच्छा। हाँ जी। अच्छा, अब बात करें, सारी वीडियो में बताते रहते हैं कि 6 महीने में 100 किलो का बच्चा हो जाता है। बहुत सारे फार्मरों का हमने इंटरव्यू किया है, क्या ये बात सही है? नहीं जी, 6 में तो होने का नहीं, पर 7 महीने में एंड तक हो जाएगा 100 किलो का। अच्छा। 100 से ऊपर भी हो जाएगा, पर 6 महीने में नहीं होने का, 90-95 किलो का हो जाएगा। अच्छा, अब बात करें फीड की,
आप फीड खुद बना रहे हैं किसी कंपनी का? मैं तो डियोस का फीड खिला रहा जी, पहले अपना बना रहा था, वो महंगा पड़ रहा था तो डियोस का खिला रहा था जी मैं तो। डियोज का क्या सस्ता पड़ रहा है क्या? नहीं सस्ता नहीं, जो अपना बना रहे थे उससे तो मंदा ही है। एक हमने कंपनी का नाम सुना है प्राइड, क्योंकि मैं ज़्यादातर फार्मों पे जाता हूँ, वहाँ पर प्राइड का फीड मिलता है, तो इसके बारे में आपने सुना है? नहीं जी, प्राइड का तो नाम सुना नहीं, पर जब आपने बताया आज हमें तो उसका रिजल्ट लेकर देख लेंगे जी ठीक है, आप देखना उसका रिजल्ट लेके, क्योंकि देख लेंगे भाई ये बताते हैं ये थोड़ा सस्ता पड़ता है, मतलब जो आप बनाते हैं ना उससे भी सस्ता पड़ता है प्राइड का फीड। हाँ जी, जो रिजल्ट अच्छे हुए तो सस्ते की कोई बात नहीं, पैसे बढ़िया भी लगा देंगे, पर फीड के रिजल्ट होने चाहिए। अच्छा, अब बात करें रवि भाई, जब आपने इसको खोला था सही से बता देना, इसका स्ट्रक्चर में कितना खर्चा आया? स्ट्रक्चर में लगे थे 5-5.5 लाख रुपए लग गए थे जिसमें बनाने में स्ट्रक्चर में 5.5 लाख रुपए लग गए थे। अच्छा, अब बात करते हैं कितनी मादाओं, कितने नर से कितने बोर से आपने चालू किया? मैं 7 मादा लाया था जी, 1 बोर लाया था बस। 7 मादा 1? हाँ जी। अच्छा, आप 6 महीने पहले, अभी 70 बच्चे हो रहे जी इनके। 70 बच्चे हो गए? हाँ जी। अच्छा। उन मादा नर से अलग। अच्छा, तो 7 मादा लाए थे, 1 नर लाए थे, अभी 70 बच्चे हो गए हैं मात्र 6 महीने में। मात्र 6 महीने बात में। करें डेली खर्च की तो कितना खर्च आ जाता फीड का, पूरा मैनेजमेंट? डेली तो 1 महीने का बता दो चलो भाई। 1 महीने का अभी तो जी सारा 90-95 हज़ार रुपये, जैसा बच्चे बड़े हो गए अभी तो ये 90-95 हज़ार रुपये का खर्च आ रहा। बढ़ता रहेगा खर्च तो, जैसे बड़े बड़े होते रहेंगे ऐसा ही फीड इनका बढ़ता रहेगा, ऐसा ही खर्च बढ़ता रहेगा। अच्छा, तो अभी प्रॉफिट तो आपको नहीं हुआ होगा क्योंकि अभी आप नहीं हुए? प्रॉफिट हुआ जी। अच्छा, तो बात करें भाई, कोई किसान भाई करना चाहता है, आपने 7 मादा 1 बोर से चालू किया था, तो कितना खर्चा चाहिए 1 साल का बताइए पूरा, क्योंकि 1 साल का मैनेजमेंट तो इसमें होना ही चाहिए। 1 साल में 1 लाख रुपए खाती है जी एक मादा अपने बच्चों के साथ में। 1 मादा 1 लाख रुपए स्ट्रक्चर से अलग बना के। अच्छा अच्छा, अगर 1 मादा लाओगे तो उसके लिए 1 लाख रुपए चाहिए, उसके लिए उसके बच्चों के लिए इतना बच्चे तैयार होंगे, इतना तो दोबारा बच्चे दे देगी। अच्छा अच्छा, हाँ जी। तो 1 लाख रुपए चाहिए, और टोटल अगर हम खर्चे की बात करें तो कम से कम 15 लाख रुपए, और 5 लाख रुपए आपको मतलब हाँ जी बैकअप के लिए चाहिए। बैकअप के लिए चाहिए जी। 20 लाख रुपए चाहिए। हाँ जी, ठीक बोल रहा हूँ। हाँ जी। हमें आप ये बताइए, बच्चे लाकर पालने में फ़ायदा है या फैटनर में फ़ायदा है? ये भी बहुत कमेंट आते हैं हमें किसान भाइयों को। बच्चे लाने में कोई फायदा नहीं है जी, अपनी मादा लाओ, उससे बच्चे लो और उन्हें तैयार करो और बेचो। बच्चे लाने में क्यों फ़ायदा नहीं है? थोड़ा बच्चा अगर हम किसी से लेंगे तो 2500-3000 हज़ार रुपये का देगा, 6-6.5 हज़ार रुपये से तैयार करने में लग जाएंगे। रेट इतने अच्छे है नहीं अभी लॉकडाउन की वजह से। 120 का रेट। हाँ जी, 120 का रेट है, तो 2-2.5 हज़ार रुपये बचेंगे, तो 6 महीने में क्या बचेगा? कुछ भी नहीं बचने का। तो इसलिए अपना बच्चा अपनी मादा का तैयार करो, सबसे बढ़िया। आप वही कर रहे हैं, मतलब 7 जानवर थे आपके पास, वो 70 हो गए हैं। 70 हो गए जी। अच्छा, तो इसमें फ़ायदा मिलता है। भाई बात करें वेस्ट मैनेजमेंट की, तो उसका कैसे रख रखाव कर रहे हैं आप? जो इनका वेस्ट है जी, वो पीछे एक जोड़ बना रखा जी, उसमें जा रहा है, उसमें मच्छी डाल लेंगे। अभी कौन सी मछली डालोगे? मछली सोल डाल लेंगे जिसमें। अच्छा, मांगूर वांगूर तो नहीं डालोगे? मांगूर नहीं डाल लेंगे क्योंकि वो बैन हो गई है। हाँ जी हाँ। अच्छा अच्छा अच्छा, और भी किसी काम में लेते हैं आप इसका वेस्ट? और किसी काम में वेस्ट आता है? काम में तो नहीं, बस यहाँ बायडा बो रखा था, उसमें कर दे, तो बायडे में खाद वाद डालने की कोई जरूरत नहीं, ना पानी दिया। बढ़िया बायडा हो रहा था जी। मतलब गन्ने में या फसलों में कोई सी भी फसल में डाल लो, बहुत तगड़े रिजल्ट है इसके। कहते हैं बीमारियों की, महत्वपूर्ण बीमारियां कौन कौन सी आती है आपको पता होगा? बस जी, महत्वपूर्ण बीमारी तो स्वाइन फीवर है, वो हमारे यहाँ आता नहीं। अच्छा, क्यों नहीं आता हमारे यहाँ? क्या भाई ये तो जो एक दूसरे फार्म से होगा। अच्छा अच्छा, अपने की देख रेख रखो, बायोसिक्योरिटी का ध्यान रखो। अच्छा अच्छा, तो बायोसिक्योरिटी का आप कैसे ध्यान रखते हैं? मैं तो जी गली वाली डालता हूँ, डेली स्प्रे करता हूँ लाल दवा की। अच्छा, और भी 1-2 दवाई है, उनकी दवा की स्प्रे करता हूँ डेली। अच्छा, और हमारे जो पिग फार्मर है उनको क्या सलाह देना चाहेंगे जो अच्छे से उनको मुनाफा हो जाए? किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, सावधानी क्या क्या रखें? बस जी सावधानी तो यही है, अपनों की साफ सफाई रखो और अपना इनका स्प्रे का ध्यान रखो। कीटनाशक की स्प्रे करो जाओ, मच्छर मक्खी ना हो लगे, बस साफ सफाई जितनी ज़्यादा होगी उतना कम रोग होगा। अच्छा रवि जी, कुछ किसान भाई खुद इस काम को नहीं करते, वो नौकर रख लेते हैं, क्या आपने भी ये किया हुआ है? खुद देख रेख कर? मैं तो अपना आप ही कर रहा जी, मैंने कोई नौकर नहीं रखा। अच्छा, क्या शेड्यूल रहता है इनके काम का, वो बताइए थोड़ा। बस सुबह 1 घंटे का काम है जी इनका। कैसे क्या? सुबह ही फीड डाल दिया इन्हें। अच्छा, 5-5:30 बजे सुबह ही, फिर 10-10:30 बजे इन्हें नहला के और छुट्टी। शाम के टाइम 3 बजे आओ और इन्हें नहला धुला के और अपना फीड डाल दो 3 बजे। अच्छा अच्छा अच्छा, बस 1 घंटा सुबह का काम है, 1 घंटा शाम का काम है, कोई दिक्कत नहीं और तो इसमें। अच्छा, अभी 6 महीने आपको हो गए, कोई बीमारी आपको दस्त वस्त? ना जी, कोई बीमारी नहीं, कोई दस्त नहीं। अच्छा, किसी को बुखार नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा, अगर आ जाए, ज़्यादातर हमने भी सुना है इनको दस्त की बीमारी आ जाती है, तो रोकथाम कैसे करे? हो जाती है? बस जी रोकथाम के लिए दवाई है। हम तो एक बच्चे के 10 लग गए थे, हमने तो भांग के पत्ते पीस के अच्छा, और 1 ml दवा उसके मुंह में डाल दी थी, वो 2 दिन में ठीक हो गया था। एलोपैथिक नहीं, आयुर्वेदिक? हाँ जी, वो सबसे बढ़िया जी।
एलोपैथिक जितनी लगाओगे उससे ज़्यादा वो होगी। अच्छा, आगे भविष्य में क्या प्लानिंग है, इसी काम को बढ़ाओगे? हाँ जी सर, बढ़ावेंगे अभी और 1 आध महीने में पीछे और बढ़ावेंगे सर थोड़ा सा। मतलब सूट आ गया काम? हाँ जी, वैसे तो ठीक है अभी। अच्छा, मार्केटिंग की जब आपके बच्चे पूरे तैयार हो जाएंगे, 100 kg के हो जाएंगे, तो मार्केटिंग का क्या सोचा है? वो तो पहले ही सोचना पड़ेगा, नहीं तो जब 100 किलो का बच्चा हो जाएगा डेली बहुत पैसे का राशन खाएगा। हाँ जी, हमारे पास तो फ़ोन आ रहे बहुत, पुरकाजी वालों की दुकान है और भी है इधर। मतलब लोकल से भी बहुत फ़ोन आ रहे हैं, इधर उधर से बहुत फ़ोन आ रहे हैं हमारे पास में। अच्छा, यहीं से उठा के? हाँ जी, यहीं से ले जाएंगे। उनकी 4 दुकान है जी, वे कह रहे थे कहना कहीं बच्चे तैयार हो तो बताओ हमें। अच्छा, मतलब इतना हमारे मुजफ्फरनगर में सब हो जाता है? हाँ जी, सब हो जा, कोई दिक्कत नहीं है, हम बहुत माल वाले हैं। अच्छा, हमें ये बता दो, अगर आपके पास बच्चे तैयार है, कोई हमारी वीडियो के माध्यम से लेना चाहता है, तो एक बार अपना फ़ोन नंबर बता दो, वो आपसे कॉन्टैक्ट कर लेगा। मेरा नंबर है जी 86 50 65 10 21। अच्छा, आपके पास कितने बच्चे तैयार हैं? मेरे पास बच्चे हैं जी 70 बच्चे हैं। हाँ वेट जी। कितना हो गया उनका? कुछ बच्चों का है जी, इनमें 45-50 किलो है, कुछ 25 से 30 किलो के हैं, कुछ 20 से 25 किलो के हैं। अच्छा, और कुछ बच्चे हैं 10 किलो के। धन्यवाद जी। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप रवि भाई से कोई भी सुझाव सलाह लेना चाहते हैं, बच्चे खरीदना चाहते हैं, इनका कॉन्टैक्ट नंबर हमने दे दिया है। अगर फिर भी कोई समस्या है या समाधान कुछ चाहते हैं तो हमें कमेंट करना ना भूलें। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्द मिलता हूँ ऐसी किसानों से संबंधित अगली नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू वीडियो देखने के लिए।